देख सकते हैं हमारा बाइक चालू हो चुका है। हम चलते हैं चलाने के लिए। A few moments later. Are you ready? ये मेरा YouTube पर फर्स्ट ब्लॉग है। तो आज की इस वीडियो में फर्स्ट ब्लॉग में हम दिखाने जा रहे हैं आप लोगों का कुछ यूनिक चीज़ कहने का मतलब कि मात्र 6500 रुपये में मिनी जीप। क्या बोला तूने? वो अभी बाइक के इंजन से चलने वाला। तो आप देख सकते हैं बाइक के इंजन से चलने वाला। फोकस करें। फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले हम यहाँ बाइक का इंजन दिखाने जाते हैं, जो कवासाकी बाइक का है, बजाज बॉक्सर का 100 सीसी का इंजन है, जिसको हम बनाकर जीप बनाए हैं। तो कैमरामैन इंजन दिखाएं। यह है 110 सीसी का कैमरा। और ब्रेक कने है, ब्रेक यहाँ पर है। ब्रेक जैसे यहाँ पर देख सकते हैं क्लिप में, ब्रेक यहाँ पर गियर कैसे लगता है। गियर यहाँ पर एक क्लच हो गया और ये हमारा गियर हो गया। इधर से यार पर्सन का इसका ब्रेक कैसे काम करता है। तो आप कैमरा मैन फोकस कर सकते हैं यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर चेन लगाया गया है। और ये मेरा हो गया TVS का, TVS VK का। यहाँ पर इसी इसका पीछे वाला ब्रेक शू लगाया गया है। यहाँ से इसको चेन द्वारा कनेक्ट किया गया है। और यहाँ पर आगे एक रस्सी के द्वारा यहाँ पर कनेक्ट किया है। जैसे यहाँ पर पुश करते हैं तो ब्रेक मेरा काम करता है। ठीक, हॉर्न बाजेला। हाँ बाजता है यहाँ पर। कोई देखिए रिव्यू दीजिए कैसे का चलता है, कैसे का बढ़ता है। तो देखिए यहाँ पर इस हॉर्न के लिए यहाँ पर स्विच दिया गया है। और ये हो गया हमारा हेडलाइट का यहाँ पर दिया गया है। साइड में रात के लिए इंडिकेटर के लिए यहाँ पर यूज किया गया है। रात के लिए इंडिकेटर टाइप
इंडिकेटर टाइप पर यूज किया गया है। तो अब चलिए गाइस हम आपको दिखाए, बाइक ऑन करके दिखाते हैं। तो गाइस देख सकते हैं हमारा बाइक चालू हो चुका है। हम करते हैं चलाने के लिए। गाइस वो बोलो तो रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का बुक्की नहीं करने का। घरे पहुंचाओ कल को शेट ठोक दीजिए, महाकाल का दबा कर लाकर शेट ठोक दीजिए। 5,000 लौटे दिख जाना चाहिए। ये 4,000 के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ।